भाई आप लोग वीडियो क्लास तो देखे। हाँ भैया कितने का? ये पहली बार पेट्रोल डला रहा है, वीडियो क्लास तो देखे। देखना भाई कितना हो भैया? 500 रुपया। अरे भैया कुछ कम कर दीजिए ना भैया। ओ भाई अरे पागल है क्या, पहली बार पेट्रोल डला रहा है? अरे भैया सुनिए सुनिए, इधर आइए। भाई इसका देखना है देखो, क्या देखो। बोलता है। ना आपका ना इसका ना ना मेरा। मेरा। 300 रुपये ले 300 लीजिए। रुपये क्या बोला, फिर से बोला? 300 रुपये ले लगता है लीजिए। पिटाई होगा लगे। ओ भाई भारी मिस्टेक हो गया सर।